Hello and welcome to your physics class. Today we will discuss integration as a mathematical tool in physics. Students, you know we have already discussed differentiation as mathematical tool. You know we have different kinds of functions. As I have written here, y is equal to x square. This type of function is called algebraic function. Y is equal to sine x. This type of function is called trigonometrical function. Y is equal to e raised to the power x. This is called exponential function. Y is equal to log x, logarithm function. Y is equal to tan inverse x. It is called inverse function. So we have various kinds of function. So we can differentiate it. And you know the formula for differentiation we have already covered. Integration is just the inverse of differentiation. If differentiation is forward gear, integration is back gear. So let me revise the differentiation first. If we have this function, what will be the differentiation? You know, when y is equal to x raised to power n, the common formula is dy by dx is equal to this n into x raised to power n minus 1. So we can easily calculate differentiation of all these. So let us revise the differentiation first. What will be the answer? 2x. dy by dx kya hoga iska? 2x. Okay. Now, what will be the dy by dx of this trigonometrical function? That will be cos x. Sin x ka differentiation kya hota hai? Cos x. Agar yahan pe sin 5x hota, to 5x ka phir differentiation 5 multiply ho jata. Okay. What will be the differentiation of this y is equal to e raised to power x? ये सेम होता है dy by dx is equal to e raised to power x. अगर यहाँ पे 5x होता तो फिर क्या करते हम इस 5x का differentiation से फिर multiply करते 5. अगर यहाँ e की जगह a होता then e की जगह अगर a होता तो differentiation कैसे करते dy by dx is equal to a raised to the power 5x into 5 ये ऐसे करते into a का फिर differentiation होता है यहाँ पे That is log a to the base e माना जाता है. तो ये हो गया हमारा exponential function. उसके बाद logarithm function, इसका differentiation का formula क्या है? dy by dx is equal to 1 by x. अब इसमें ये ध्यान रखना है, यहाँ x minus होता तब भी 1, ये जो है कोई फर्क नहीं पड़ता, 1 by x. अगर यहाँ पे minus x होता तो इसका differentiation क्या होता? 1 over minus x. अब minus x का differentiation minus 1 तो minus minus cancel again 1 by x. तो जब हम इसका integration करेंगे वापस तो उस time पे क्या होगा? जैसे मान लिया अब dx by x है इसका integration करना है तो answer हमारा log of x mod आएगा. x minus है तब भी 1 by x differentiation था, plus 1 है plus x है तब भी differentiation 1 by x है. तो इसलिए यहाँ पे मोड x लिया जाता है. वो हम डिफरेंशिएशन के बाद इंटीग्रेशन करेंगे तब डिस्कस करेंगे. नाउ tan इनवर्स x, इसका डिफरेंशिएशन क्या होगा? तो इसको 1 अपॉन 1 प्लस x स्क्वायर आएगा. लेकिन कैसे आएगा पहले इसको सॉल्व कर लो. एक्चुअली इट इज x इज इक्वल टू टेंजेंट y. अब इसका dx बाय dy निकाल लेंगे. पहले dx by dy is equal to अब tan theta का differentiation क्या होता है? That is sec square theta. ये कुछ यहाँ पे लिखे हुए हैं मैंने. जैसे यहाँ पे y is equal to log x है तो differentiation क्या होगा? 1 by x. y is equal to e raised to the power x है तो differentiation e raised to the power x. ये सारा लिखा हुआ है मैंने, ये कर लिया. ये tan x. tan x का differentiation क्या होगा? sec square x. इसकी जगह अगर cot x होता तो आंसर होता हमारा minus cos x square x. This you have to remember. In physics it is very important. sec x का differentiation sec x into tan x. Direct learn करने ही है. अब sec x की जगह अगर cosec x का पूछ लेते, cosec x, ये हम differentiation कर रहे हैं अभी, integration नहीं कर रहे. लेकिन अब अगर हमें differentiation पता होगा तो integration बड़ा easy हो जाएगा. To verify our answer, तो cosec x का आ जाएगा यहाँ पे sec x की जगह यहाँ पे minus cosec x into tan x की जगह cot x.
दिस यू हैव टू रिमेम्बर। तो यहाँ पे टेन वाई इट मीन्स जैसे यहाँ पे टेन एक्स का सेक्स स्क्वायर एक्स था, तो यहाँ पे हो जाएगा सेक्स स्क्वायर वाई, ये आ गया। और ये जो तीन फॉर्मूले मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, साइन स्क्वायर थीटा प्लस कोस स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू वन एंड सेक्स स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू वन प्लस टेन स्क्वायर थीटा, कोसेक्स स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू वन प्लस कोट स्क्वायर थीटा, ट्रिग्नोमेट्रिकल ये फॉर्मूले बार बार यूज होंगे फिजिक्स के अंदर। और ये दो ये फॉर्मूले मोस्ट इंपॉर्टेंट, साइन टू ए दैट इज टू साइन ए कोस ए, कोस टू ए कोस स्क्वायर ए माइनस साइन स्क्वायर ए, और इसको भी हम दो फॉर्म में और लिख सकते हैं अगर इसको यूज करें हम। कोस स्क्वायर ए की जगह हम वन माइनस साइन स्क्वायर ए यहाँ पे पुट करेंगे तो इट विल बिकम वन माइनस टू साइन स्क्वायर ए, ऐसे भी लिख सकते हैं कोस टू ए को। अगर मैं यहाँ पे साइन स्क्वायर ए को एलिमिनेट कर दूं यूजिंग दिस इक्वेशन तो ये आ जाएगा टू कोस स्क्वायर ए माइनस वन, तो ये दोनों क्या है हमारे कोस टू ए के इक्वल है। और यहां से कई बार क्या होता है हमें साइन स्क्वायर थीटा का इंटीग्रेशन करना आ जाए तो उसमें ये फॉर्मूला यूज करेंगे हम। कैसे करेंगे, जैसे ये साइन स्क्वायर थीटा आ गया तो मैं इसको ए को थीटा मान लूं थोड़ी देर के लिए, ये टू थीटा हो जाएगा, तो साइन स्क्वायर थीटा की जगह क्या लिखेंगे यहाँ पे, दैट विल बी वन माइनस कोस टू थीटा डिवाइडेड बाय टू, यहां से इसकी वैल्यू रखेंगे तो ये यहाँ पे आ जाएगा ये इंटू डी थीटा। अब इसको सॉल्व करेंगे, इसका इंटीग्रेशन करेंगे, तो इस तरह से ये दो दो फॉर्मूले भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो अब यहाँ पे ये फॉर्मूला यूज करेंगे, यहाँ पे सेक्स स्क्वायर वाई क्या बन जाएगा हमारा वन प्लस टेन स्क्वायर वाई, और टेन वाई क्या था हमारा एक्स, तो दिस विल बी वन प्लस एक्स स्क्वायर, सो डी एक्स बाय डी वाई इज इक्वल टू दिस, और इसका रेसिप्रोकल अगर ले लें तो दिस इज वन ओवर वन प्लस एक्स स्क्वायर। तो टेन इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन क्या है वन ओवर वन प्लस एक्स स्क्वायर, क्योंकि जब हम इंटीग्रेशन में इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स एक फॉर्मूला लगाएंगे तो वहां डिफरेंशिएशन भी बहुत ही यूजफुल है। तो यू फर्स्ट रिवाइज ऑल दिस डिफरेंशिएशन, नाउ आई स्टार्ट इंटीग्रेशन। अब इंटीग्रेशन के अंदर सबसे पहले हम देखते हैं कोई भी फंक्शन है, जैसे मान लिया कोई भी फंक्शन है, ये इट इज फंक्शन ऑफ एक्स। अब ये जो है ऑलरेडी डिफरेंशिएट हो चुका है तभी तो इंटीग्रेट करेंगे, तो इसलिए डिफरेंशिएट हो चुका है तो इसको डी एक्स से साथ मल्टीप्लाई कर दो। अब दिस इज साइन ऑफ इंटीग्रेशन, तो दिस इज कॉल्ड इंटीग्रेशन ऑफ एफ एक्स, फंक्शन ऑफ एक्स विद रेस्पेक्ट टू एक्स, तो इसको हम ऐसे यूज करें। अब इसकी जगह कोई भी फंक्शन हो सकता है, जितने भी मैंने गिनाए हैं सारे फंक्शन, लॉगरिथम फंक्शन, इनवर्स, ट्रिग्नोमेट्रिकल, कोई भी फंक्शन यहाँ भी हो सकता है उसका इंटीग्रल। जैसे मैं एलजेब्रिक फंक्शन से स्टार्ट करता हूँ, मान लिया हमारे पास एक्स रेज टू द पावर एन है इंटू डी एक्स, अब इसका इंटीग्रेशन करना है तो इसके लिए डायरेक्ट फॉर्मूला याद रखना है, एलजेब्रिक फंक्शन में जो भी पावर है यहाँ पे, डिफरेंशिएशन में तो क्या करते थे पावर को आगे मल्टीप्लाई कर देते एक माइनस करते थे, यहाँ पे ऐसा नहीं करना, यहाँ पे क्या करना पहले पावर एक राइज करें इंक्रीज करेंगे दैट इज एन प्लस वन, और जो भी पावर आ जाए उसी से डिवाइड करेंगे। और इसमें एक आगे सी और लिखेंगे, सी का मीनिंग क्या है, सी स्टैंड्स फॉर यहाँ कॉन्स्टेंट। अब क्या है जैसे मैं ये एग्जाम्पल लेता हूँ, जैसे वाई इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर प्लस फाइव, इसका जो डिफरेंशिएशन करेंगे डी वाई बाई डी एक्स वो होगा हमारा टू एक्स प्लस जीरो। अब यहां पे अगर सिक्स होता तो भी जीरो आता, सेवन होता तो भी जीरो आता, तो ये जो नंबर क्या था उसके बदले यहाँ पे सी लगाते हैं हम यहाँ पे, क्योंकि इसकी जगह जब इसका वापिस जो हम इंटीग्रेट कर रहे हैं तो कोई ना कोई नंबर आएगा यहाँ पे, जैसे ये फाइव था तो यहां अगर कोई नंबर गायब है तो वो सी लगा सकते हैं यहाँ पे। अब जब इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो इसको ऐसे यूज करेंगे डी वाई इज इक्वल टू टू एक्स, इसको अभी हटा देता हूं मैं, इंटू डी एक्स ऐसे करेंगे। जब इसको इंटीग्रेट करेंगे तो डी वाई का इंटीग्रेशन तो हो गया वाई, और यहां से टू एक्स, अब ये फंक्शन हो गया एलजेब्रिक, एक्स की पावर कितनी है वन, तो एक ऐड कर दो तो टू हो गया, और जितनी पावर हो जाए जैसे एन प्लस वन है तो एन प्लस वन से डिवाइड कर दो, तो वन प्लस वन टू, तो टू से डिवाइड कर दिया। अब इसमें यहां पे सी लगाना पड़ेगा, यहां पे हमें सी, यहां पे सी का मीनिंग क्या है यहां पे,
कि इससे जो है ये नंबर पता लग जाएगा लास्ट नंबर क्या था हमारा, तो ये कैंसिल हो गया, दिस इज एक्स स्क्वायर प्लस सी। अब ये वही फंक्शन आ जाएगा, अब इसके अंदर x की वैल्यू अगर जीरो करेंगे तो y की वैल्यू उस टाइम पे क्या थी, उसमें 5 थी, तो x की वैल्यू जीरो करके y 5, तो c की वैल्यू 5 लास्ट में पुट कर देंगे। तो इस तरह से एल्जेब्रिक फंक्शन अगर है तो उसका इंटीग्रेशन कैसे करेंगे, ये मैंने फॉर्मूला बताया। क्या फॉर्मूला है, x रेज टू पावर n इंटू dx, इसका इंटीग्रेशन होगा n प्लस 1 डिवाइडेड बाय n प्लस 1। इंटीग्रेशन का फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या है, क्या रोल प्ले करता है ये, वो मैं स्पेशली इसके सेकंड पार्ट में डिस्कस करूंगा। व्हाट इज द रोल ऑफ इंटीग्रेशन, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल। इंटीग्रेट का मतलब जोड़ना, हम बिट बाय बिट स्मॉल चीजों को थोड़ा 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 बिल्कुल जोड़ के और पूरा वो कवर, इसको एक सम अप कर सकते हैं, इंटीग्रेट कर सकते हैं, इकट्ठा कर सकते हैं। जैसे हमें अगर सर्कल का एरिया निकालना है तो अगर हमें एक प्लेन बिल्कुल थिन स्ट्रिप का एरिया पता हो तो उसको इंटीग्रेट कर देंगे तो पूरे सर्कल का एरिया आ जाएगा। ऐसे ही अगर हमें स्फीयर का एरिया निकालना है तो अगर हमें एक रिंग का एरिया पता होगा तो उसको इंटीग्रेट कर देंगे तो पूरे स्फीयर का एरिया आ जाएगा। तो वी कैन कैलकुलेट। अब ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन पे आ जाते हैं, जैसे y इज इक्वल टू साइन x या थीटा भी हो सकता था, तो dy बाय dx क्या था हमारा, cos x। साइन x का डिफरेंशिएशन क्या था, cos x। अब इंटीग्रेशन बैक गियर है, cos x का इंटीग्रेशन आ जाए तो sin x, लेकिन cos x का इंटीग्रेशन कैसे लिखा जाएगा, फंक्शन ये है हमारा cos x, किसके रेस्पेक्ट में लेना है, dx के रेस्पेक्ट, ये इंटीग्रेशन का साइन, तो ये आंसर sin x आएगा, ऐसे लिखेंगे इसको, यानी कि ये इधर चला जाएगा।